कुछ ऐसी पक्षी जिनकी आवाज सुनकर आप भी डर जाओगे। तो अभी इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो ये मकड़ी आपको काट लेगा। नंबर 1, व्हाइट बिल बर्ड। इस पक्षी की आवाज सुनकर आपको ऐसा लगेगा कोई अलार्म या डोरबेल बज रही हो। नंबर 2, लाफिंग कोकाबोरा। इस पक्षी की आवाज सुनकर ऐसा लगता है जंगल में कोई चुड़ैल जोर जोर से हंस रही हो। नंबर 3, लून। रात में आपको इस तरह का आवाज सुनाई दे तो डरना मत, क्योंकि यह कोई भूत का आवाज नहीं है। नंबर 4, कैसोवेरी। इस पक्षी की आवाज सुनकर आप डर के मारे भाग जाओगे।